ये ऑरेंज लिली, इसे टाइगर लिली भी बोलते हैं। इसका एक बल्ब हमने ऑनलाइन 20 रुपये का लास्ट ईयर मंगवाया था और उसमें काफ़ी फूल आए थे। उसके बाद इसको इसी में गमले में लगा रहने दिया। अगर ना रहने दो तो इसको निकाल के आप थोड़ा फंजीसाइड या राख लगा के ना किसी लिफाफे में फ्रीज़र में भी रख सकते हो। अब देखो इस पौधे के इस बार 6 प्लांट बन गए हैं। आप एक बार बल्ब मंगवाओ, उसको फिर लगा दो, जो प्लांट बनते हैं ना इतने बल्ब नीचे बन जाते हैं। इनको आप निकाल के फिर बहुत सारे प्लांट बना सकते हो।